इधर ये सारे स्टॉल लगे हुए हैं जनाब। तोए तोए जिंदाबाद। खाना काम ही साडा खाना है। Guys, वाह चेक करें गाइस। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम टू अनदर व्लॉग। क्या हाल है सबका? ठीक ठाक है? आज हम शुरू करते हैं व्लॉग को। So back to what I was saying. Could be us. अभी मजा आएगा ना भिड़ो। लो भाई दोस्तों, आज का व्लॉग थोड़ा जरा मजेदार किस्म का होने वाला है और वो ये है कि अभी हम जा रहे हैं 14 अगस्त की सेलिब्रेशन करने और आपको भी दिखाते हैं। आज का व्लॉग नाइट व्लॉग है, नाइट व्लॉग। नाइट व्लॉग होने लगा है और हम सेलिब्रेशन 14 अगस्त की सेलिब्रेशन देखने जा रहे हैं। ओले सबके मुंह लटके हैं, बस जा रहे हैं मैं, फातिमा वाइफू नुमान और उस्नैन, हम सारे जा रहे हैं जनाब 14 अगस्त की सेलिब्रेशन देखने के लिए। इधर उधर जाने हैं, तो नहीं बहाने हैं, कैंट फिरते हैं, आपको कैंट शैंट में दिखाते हैं। बड़ा रौनक है, बड़ा माहौल बने है, सुने तो यही है। उन्हें को देखो की बंद है, हूँ पता नहीं की बंद है, क्यों उस्नैन की बनेगा, यही बनेगा। तो प्रोग्राम बन गया है, हम लोग जा रहे हैं, पता नहीं कितने जाने, जिथे भी जाने तुहानू नाल नाल दिखाई जाने हैं। गाड़ी निकाल लिए, चलो किले मैं ते बख्ती मोटरसाइकिल चलने किते और जाओ जिन्ना को बख्ती जा सकता मोटरसाइकिल तो सानू पता है। मोए मोए होना है। मोटरसाइकिल की गल है। चलो मोए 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 मोए। इधर ये सारे स्टॉल लगे हुए हैं जनाब। तोए तोए नहीं, मैं कैप्चर कर रहा हूँ, नो टेंशन। लो जी लो, रश चेक करो, आगे भी काफी ज्यादा है। तोए तोए जी, माशाल्लाह कितना प्यारा बना हुआ है। साथ सारी रात ही बना इसको चल रहा है। अहमद एक स्टार करो, कोई इसको ले दे फातिमा, कोई बाजा कोई वो रह दे बाजा। सियालकोट किले पे क्या बहाना बना के ना हमारे साथ मोए मोए कर दिया है लोग। नहीं नहीं, इधर चेक करो। अगर इधर कुछ ना हुआ तो फिर चाची आपने और मैंने मिलके चाची को बोला नहीं, ये वाम पागल है जी जा रही है यार। वो वेखन जा रहे हैं जिन तुसी वेखन जा रहे हो। मैनू 100% श्योर है कि कुछ ना कुछ तो है वे, समथिंग इज हैपन देयर। अगर कुछ भी ना हुआ चाचू खाली दरबार। हम कभी इधर आए नहीं है, इधर तो शायद उरस हो रहा है यार। वो नहीं उरस हो रहा है यार, ये उरस तो किधर? इधर हम लोग कभी आए नहीं है, आज फर्स्ट टाइम आए हैं। मैं जिंदगी में फर्स्ट वो दोस्तों सारी जितनी भी एंजॉयमेंट हमने करी है। चेक करो किन्नी खलकत यार इतने बैठी और कहने ने कि जी इतने है घर पे और यहाँ पे काफी ज्यादा रश है। इधर तो घंटा घर से बहुत ज्यादा है, उधर तो सिर्फ गाड़ियों का रश होता है, स्लीपिंग ये वो। इधर प्रोग्राम हो रहा है, इवेंट हो रहा है जनाब, इधर इवेंट हो रहा है। आइए चलिए, इधर इवेंट पे आ गए हैं और बड़ा प्यारा इवेंट चल रहा है, आज आपको भी दिखाते हैं। वाह जी वाह, चेक करो गाइस। वो
क्या बात है यार, स्पेशल इवेंट तैयार हो गया। वाह जी वाह। Guys, वाह चेक करें गाइस, क्या बात है, सियालकोट किले में कमाल ही हो गई। इधर सारी वहाँ मेरी फैमिली इधर गई, मेरी फैमिली गायब हो गई। ओए बहुत ज़्यादा रश है, मेरी फैमिली गायब हो गई जी। मेरे भी बच्चे कितने टुर गए, मेरी अम्मा, मेरा हुसनैन कितने वे, ओए सारे गायब हो गए। चलो अभी ढूंढते हैं उनको, कैच आउट करते हैं। चेक करो गाइस, कितना ज़्यादा रश है, बेतहाशा रश लगा हुआ है, वाम ही वाम है। कहते हैं नहीं कैंट में रश होता है, कैंट में कुछ भी नहीं है, रश इधर है। अवाम का समुंदर ठाठे मारता हुआ, इधर देख लो, अवाम का समुंदर ठाठे मारता हुआ। जिंदाबाद। खाना काम ही साडा खाना है। अवाम का समुंदर ठाठे मारता हुआ, रश बेइंतहा इधर, और आतिशबाजी का भी इंतजाम है। और देखते जाओ आगे आगे क्या होता है। मैं भी आपके साथ हूँ, और 12 बजे पूरे यहाँ पे चुनिया पटाखे चलेंगे। आइयो वेखने चुनिया पटाखे। मोबाइलों की लाइटें ऑन करके बताएं सियालकोट के वहाँ इधर मौजूद है कि नहीं किला पर। पाकिस्तान पाकिस्तान इस तरह का इवेंट जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की तरफ से किया जाता है, ये शोर बच्चों को नजर नहीं आ रहा। आतिशबाजी पाकिस्तान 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 सियालकोट पाकिस्तान। ये नन्हे नन्हे बच्चे नारे लगाते हुए अभी 1 मिनट के बाद आतिशबाजी का प्रोग्राम है, उससे पहले सबकी आवाज आनी चाहिए, छोटे बड़े। पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान। प्लीज 12 बजे
क्या बात है जनाब, क्या बात है, माशाल्लाह बहुत प्यारा निज़ाम है, बहुत प्यारा किया, काबिल तारीफ है यार, बहुत प्यारा हुआ है। एंडलेस एंडलेस एंड हो गया बहुत। एंड हो गया जी, एंड हो गया, एंड हो गया। तमाम मेहमानों का शुक्रिया। लो जी, फाइनली मुझे मेरी फैमिली मिल गई। लो जी दोस्तों, यहाँ पे ना असल में जो है ना वो जीवे जीवे पाकिस्तान का सॉन्ग लगा हुआ था, इसलिए मैंने उसको जो है ना ज़रा म्यूट कर दिया है, क्योंकि वो आपको पता है कि उस पर जो है ना फिर कॉपीराइट डिस्क्लेमर आ जाता है, और इसीलिए जो है ना उसको ज़रा मैंने म्यूट किया। और इधर मैं अपनी वॉइस रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये जीवे जीवे पाकिस्तान था, इसलिए इसको बंद कर दिया, और फैमिली मिल गई, सारे जीवे जीवे पाकिस्तान लगे हैं। ये हमारे डीजे सिस्टम है, जो ये डीजे वाले बाबू लगे हुए हैं जनाब, फुल डीजे सिस्टम में। वो इधर इन्होंने पूरा इंतजाम किए हुए हैं जनाब, बड़ा प्यारा इंतज़ाम हुआ हुआ है डीजे सिस्टम का। और ये हमारे जीवे पाकिस्तान वाले डीजे सिस्टम वाले लगे हुए हैं। सारे जा रहे हैं अपने बैक टू होम, शो ख़त्म हो गया है और अभी हम सब जा रहे हैं बैक टू होम। अब बच्चों को अपनों को इकट्ठा करें और चले यहाँ से निकले। आयो, उधर झूले हैं यार, आवाम का समुंदर आहिस्ता आहिस्ता अपने अपने घरों को जाना शुरू हो गया है। बहुत ही मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया है। अभी थोड़ी बहुत फैमिलियाँ रह गई हैं, काफ़ी मज़ा हो रहा है, काफ़ी इंजॉय हो रहा है। और फर्स्ट टाइम हम लोग इधर आए हैं। पहले हम लोग कैंट जाते थे, गाड़ियाँ घुमाते थे, गाड़ियाँ घिसाते थे, स्कूटियाँ मारते थे, इस तरह की इंजॉयमेंटें करते थे।
लेकिन इस दफ़ा हम लोग आए हैं सियालकोट किले पे और यहाँ पे कमाल का जनाब उन्होंने किया हुआ है इंतज़ाम। बहुत मज़ेदार, बहुत अच्छा और बड़ा ज़बरदस्त इंतज़ाम था। काफ़ी इंजॉय किया हम लोगों ने, काफ़ी मज़ा किया है। एटलीस्ट कैंट से ज़्यादा इंजॉय किया है। अहमद ब्लॉग 6178 अहमद ब्लॉग 6178 नहीं कटा ही अहमद ब्लॉग 6178। चलो यार अभी काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं हम लोग और अभी बैक टू होम घर चलते हैं, जाके फिर ये सारी एडिटिंग भी करनी है। तभी इस नैन को लेके बच्चों को लेके ना चलते हैं और फिर करते हैं। वो कौन है? चलो जी हम लोग घर को जा रहे हैं, बैक टू होम। फातिमा को बाजा रे, बाजा लेना बाजा। वो आदमी क्या कहता है, वो बाजी अरे कितने हो? सबने बजाया, पापा ने भी बजाया। ये हाला गुड़िया हाल देने आगे से ही देखा मेरे स्टेटस मैंने भी तो इशारे की मैं वीडियो। तो भाई दोस्तों घर पे आ गए, अभी करेंगे हम रेस्टी वेस्टी इंजॉयमेंट। काफ़ी मज़ा है यार, काफ़ी इंजॉय किया है और ये समझ लें कि फर्स्ट टाइम लाइफ में ना मैंने देखा है कि जनाब सियालकोट किले पे इतना माहौल होता है, इतना रौनक होती है यार। मैं तो कसम में दिल खुश हो गया। और हम लोग कैंट में जाते हैं यार, उधर चवलियाँ शवलियाँ यही वो गाड़ी को स्लिपिंग ये वो बस यही चीज़ें होती है और कुछ भी नहीं होता। लेकिन सबसे मज़ेदार चीज़ सियालकोट किला है जनाब। अब से सियालकोट किले पे जाना है, अब नहीं आपने तो वहाँ पे जाना था और चुप कर पांडू बोले कैंट जाना है। तो आगे से हम लोग जो है जनाब सियालकोट किले पे जाएंगे, फुल एंजॉय करेंगे, फुल मज़े करेंगे। मज़ा आ गया यार वाकई, जिन्होंने इंतजाम किया ना। अच्छा लगा हैं? हाँ कमेंट में। अच्छा हाँ कमेंट्स लो यार, काफ़ी इंजॉय किया आप। बहुत स्पेशली जो है ना फैमिली के लिए बेस्ट एरिया। हाँ। कोई वो क्या कहते हैं, कोई शोर शराबा नहीं, लड़कों का शोखेबाजी नहीं, बदतमीजी क्योंकि कुछ नहीं। खवातीन को उन्होंने लैदा बनाया हुआ था, बॉयज़ का लैदा बनाया तो फिर ये इकट्ठे सन, लेकिन है कि शोर शराबा कोई नहीं है। हाँ इस तरह की शोर शोखियों वाला कोई काम नहीं, शौकियों वाला बहुत डिसेंट माहौल था। तो काफ़ी मज़ा है। कल मिलेंगे नए व्लॉग में, दुआओं में याद रखना, हम भी आपको याद रखेंगे। व्लॉग को ना अब यहाँ पे एंड कर रहे हैं। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में जो बेल आइकन है उस बाल पर क्लिक कर देना, ठीक है ना। कल मिलेंगे नए व्लॉग में। ओके जी टेक केयर, बल्कि कल तो नहीं, ये तो व्लॉग एक्स्ट्रा है और इसमें ओके जी टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।